हाय गाइस, कैसे हैं आप? कोई इशू फेस कर रहे हैं अपने एक्सबॉक्स में, प्ले स्टेशन में? फॉलो करें गाइस इंस्टाग्राम पे। हम डेली वीडियोस शॉर्ट्स बनाते रहते हैं। एक्सबॉक्स रिपेयर, प्ले स्टेशन रिपेयर में डील करते हैं गाइस। दिल्ली से ऑपरेट करते हैं, इंडिया के सभी स्टेट्स में सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। आप हमें कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप डीएम कर सकते हैं, एस्टिमेट ले सकते हैं प्रॉब्लम बता के कि ये इशू आपके गेमिंग कंसोल में आ रहा है। चाहे वो रिमोट हो, गेमिंग आपका जो है प्ले स्टेशन एक्सबॉक्स हो, सारे इश्यूज रिपेयर हो जाते हैं गाइस। ट्रांसपेरेंट वर्क है, एक्सपीरियंस्ड है गाइस, काफ़ी सालों से सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं रिपेयर में। आज ही कॉल करें, व्हाट्सएप करें, डीएम करें गाइस एंड सर्विस बुक करें। थैंक यू फॉर योर टाइम, हैव अ नाइस डे गाइस।